सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। कैसे हो आप सभी लोग। मैं अंकित आज हमारे चैनल में एक नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ, जिसमें कि हम बात करेंगे स्वासारी प्रवाही के बारे में, जो कि हमारा एक पतंजलि का प्रोडक्ट है, जो आपको गले में खराश, खांसी, जुकाम, कफ या किसी भी अन्य चेस्ट प्रॉब्लम में आपको राहत प्रदान करेगी और किसी भी रेस्पिरेटरी इशू में आपको हेल्प करेगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। आज के समय पर आपको पता ही है कि पोल्यूशन की मात्रा कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिससे कि रिजल्ट ये हो रहा है कि हमें हर 3-4 महीने में कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ रहा है, जिसमें कि हम एलोपैथिक मेडिसिन्स का यूज़ करने लगे हैं, जिससे कि हमारी बॉडी पर काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट्स होने लगे हैं और उसमें केमिकल्स की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इसलिए हम आज कुछ नया लेकर आए हैं, जो कि हमारे लिए एक नेचुरली है, जिसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो उसका नाम है दिव्या स्वासारी प्रवाही। दिव्या स्वासारी प्रवाही एक चमत्कारी औषधि है, जो कि हमारे रेस्पिरेटरी इश्यूज़ में हमारी हेल्प करती है। रेस्पिरेटरी इश्यूज़ लाइक जैसे कि चेस्ट पेन, गले में खराश, खांसी, जुकाम, सूखी खांसी, अस्थमा, सांस लेने में दिक्कत जैसी बीमारियों को दूर करने में हमारी हेल्प करती है। दिव्या स्वासारी प्रवाही एक स्ट्रॉन्ग ब्रोंको डायलेटर भी है, जो कि म्यूकस मेम्ब्रेन को हल्का करता है, जो कि अच्छी तरह से फ्लो हो सके और हमारी बॉडी से इजीली बाहर निकल सके। तो चलिए अब हम इसमें डली हुई जड़ी बूटियों के बारे में बात करते हैं। मुलेठी। मुलेठी सूखी खांसी और गले की खराश को ठीक करने में हेल्प करता है और ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, जिससे कि हमें स्ट्रेंथ मिलती है बीमारियों से लड़ने के लिए। ये कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है और ये एंटीऑक्सीडेंट, एंटी माइक्रोबियल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट है। सोठ। सोठ एक इन्फ्लेमेटरी एजेंट है, जिससे कि कॉमन कोल्ड को ठीक किया जाता है और ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल किया जाता है। दालचीनी। दालचीनी एक एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल एजेंट है, जिससे कि वायरसेस, बैक्टीरिया, फंगाई हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में नहीं जा पाते। दालचीनी हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से लड़ने में हेल्प करता है और हमारे डैमेज टिश्यूज़ को भी रिपेयर करता है। ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है और ये डाइजेशन में भी हेल्प करता है। अमाल्तस। अमाल्तस एक एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट है, जो कि इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाता है, जिससे कि शुगर लेवल को कंट्रोल किया जाता है और ये डायूरेटिक भी है और एंटीटॉक्सिक एजेंट भी है। ये एंटीपायरेटिक है, जो कि फीवर को कम करता है और एंटीटसिव एजेंट भी है, जिससे कि कफ में रिलीफ मिलता है। लौंग। लौंग एक इम्यूनिटी बूस्टर एजेंट है। ये हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है। ये एक एंटी बैक्टीरियल एजेंट है, जो कि बैक्टीरियाज को हमारे माउथ से रिमूव आउट करता है और बैक्टीरियाज को हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में एंटर नहीं होने देता, जिससे कि हमारे कोल्ड को ठीक करने में हेल्प मिलती है। तुलसी। तुलसी एक एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटीपायरेटिक और एंटीऑक्सीडेंट एजेंट है। तुलसी हमारे फीवर को भी कम करती है और हेडेक को भी ठीक करती है। तुलसी थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक करने में हेल्प करती है। तुलसी गले की खराश और सूखी खांसी और अस्थमा जैसी बीमारियों को भी ठीक करती है। तुलसी एक नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर भी है और ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी काफ़ी अच्छी रहती है। काली मिर्च। काली मिर्च एक एंटी फंगल एजेंट है। काली मिर्च म्यूकस मेम्ब्रेन को हल्का करती है और इसको वाटरी बनाती है, जिससे कि हमारे कोल्ड को ठीक करने में हेल्प मिलती है। काली मिर्च डाइजेशन के लिए भी असरदार है। काली मिर्च के अंदर इन्फ्लामेटरी सब्सटेंसेस होते हैं, जिससे कि कफ, अस्थमा और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की कई प्रॉब्लम्स को ठीक किया जाता है। इसके अंदर एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, जो कि साइनस जैसी बीमारियों को ठीक करने में हेल्प करती है। इसमें और भी काफ़ी सारी जड़ी बूटियाँ होती हैं, जैसे कि
छोटी पीपल, छोटी कटेली, कालाबासा, सोमलता और लिशोड़ा आदि। ये सभी जड़ी बूटियाँ हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ठीक करने में हेल्प करती है और हमारे खांसी और जुकाम को ठीक करने में हेल्प करती है। अब हमें इसका सेवन कैसे करना है? पहले हम एक गिलास पानी लेंगे जिसको हमें हल्का गर्म करना है। फिर हम 1 चम्मच शहद की ऐड करेंगे। देन 1 चम्मच हम स्वासारी प्रवाही की उसमें ऐड करेंगे। देन हम इसे यूज कर सकते हैं। इसको हम नॉर्मली भी यूज कर सकते हैं, बट हम इसे शहद के साथ ले तो ये हमारे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि शहद के अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि हमारे थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक करने में हेल्प करती है। बड़े इसे दिन में 2-3 बार यूज कर सकते हैं और छोटे बच्चे जैसे कि 4 से 10 साल की उम्र तक के बच्चे इसे दिन में 2 बार यूज कर सकते हैं, जिसमें कि उन्हें आधा चम्मच यूज करना है। ये 15 दिनों तक लेना चाहिए, जिससे कि इसके हमें अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सके। इसके बेटर रिजल्ट के लिए हमें योगा भी करना चाहिए, जिसमें कि कपालभाति और आलोम विलोम को हमें रोजाना सुबह उठकर 15 से 20 मिनट करना चाहिए, जिससे हमारी बॉडी को और भी ज्यादा असर पड़ेगा। तो ये था आज का हमारा वीडियो, दिव्या स्वासारी प्रवाही। मैं दुआ करूंगा ये आपकी हेल्थ को ठीक करने में हेल्प करे और अब आप अपना ध्यान रखें और अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये वीडियो आपकी हेल्थ से रिलेटेड है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऐसे ही वीडियोस मैं आपके समक्ष लाता रहूँगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।